The first formula that we are going to discuss in electricity, Q is equals to IT. कौन बताएगा Q stands for what? Charge. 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 Okay. I stands for what? Current. Current. Okay. T stands for what? Time. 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 Okay. The SI unit of charge is what? Coulomb. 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 Okay. The SI unit for current is what? Ampere. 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 The SI unit for time is what? Second. Second. Now we can write this formula as I is equals to Q upon T. So if we want to define current, current is the rate of flow of charges. Yeah, current is the number of charges flowing through a conductor per unit time. So who will tell me the definition of current? Pritika. Pritika, definition for current? Sir, may I? Yes, go ahead. The current is the rate of flow of charges. Okay. Alternatively, agar Ayush, alternatively, agar iska definition dena chahe, toh what would be the definition? Vridhi? No idea, sir. Ye rana beta, ye dekhna. What is this? I is current equals to ka matlab is the flow of charges per unit time. Simple. Formula ko dekh ke aapka definition ban jayega. Phir se. Okay. Ayush, saath mein. What does I stand for? So current. Equals to ke badle mein kya ho jayega? Is the equals to के बदले में क्या आ जाएगा? Is the Q के बदले में क्या लिखोगे? Flow of charges. Q के बदले में क्या लिखोगे? Flow of charges. ठीक है. Divide का हो गया per, T का हो गया unit time. So current is the flow of charges per unit time. So Vridhi, what would be the definition of current? Current is the flow of charges per unit. ठीक है. ओके. अब आप अगर इसके SI यूनिट के अकॉर्डिंग लिखें, 1 एम्पियर करंट का SI यूनिट इज इक्वल्स टू 1 कूलम अपॉन 1 सेकेंड. ठीक है. ओके. सो दिवकरण, डिफाइन 1 एम्पियर. 1 एम्पियर इज द Is the, ये I क्या होता है? Is the, sir, क्या? 1 एम्पियर is the current. 1 एम्पियर is the current. When? When 1 कूलम्ब of charge is, हाँ, 1 कूलम्ब of charge is flowing in one is flowing second. In 1 second of time. बिल्कुल सही. Okay, Shubham. So what is 1 एम्पियर? Sir, 1 ampere is the 1 coulomb of charge per second. 1 ampere is the current when 1 coulomb of charge flows in 1 second. 1 second. एक पेज एनसीईआरटी का खत्म, इतने में ही. ठीक है. एनसीईआरटी में एक पेज ये है ना. नेक्स्ट वन. नेक्स्ट है आपका, वी हैव, ये एक पॉइंट है जहां पे चार्ज रखा है, ये पॉइंट इंफिनिटी पे है. इस चार्ज को इंफिनिटी से एक पॉइंट पे लेके आ रहे हैं. इस पे कुछ वर्क डन हुआ है, काम तो करेंगे. चार्ज को अगर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे लाना है तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ठीक है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज द वर्क डन टू मूव अ चार्ज from infinity to a point. So let's ask Anshika, electric potential is the work done to move 1 coulomb of charges from infinity to a point. Shabash. Harsh,
electric potential. So work done to move a unit positive charge from infinity to the point. Very good. आप जो हमारे पास है that is potential difference. So हमारे पास जो potential difference है उसमें सिर्फ एक ही चीज चेंज हो जाएगा. पोटेंशियल डिफरेंस में q सेम ही रहेगा. इंफिनिटी से फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट हो जाएगा. सो पोटेंशियल डिफरेंस इज द वर्क डन टू मूव अ चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट. ओके सो जीविका व्हाट इज पोटेंशियल डिफरेंस. Potential difference is work done to move a charge from one point to the other. Very good. अब इसी को देखना हम फॉर्मूला में लिखते हैं. Potential difference, okay? Potential difference is the work done. Is the work done to move a unit positive charge from one point to another point. अब हमारे पास इसका V is equals to W upon Q हो गया. ठीक है. सो हर्ष गर्ग व्हाट डज V W एंड Q स्टैंड फॉर. हर्ष माइक ऑन हुआ है, आवाज नहीं आ रहा है बेटा. सर उससे लास्ट क्लास में बताते थे उसका माइक नहीं चलता. ओके अभिदीप V W एंड Q स्टैंड फॉर. सर V stands for potential difference, W stands for work, Q stands for charge. बिल्कुल सही. ओके अब V आपने कहा stands for potential difference, W stands for work, ओके and Q stands for charge. अब potential difference का SI unit is volt. Potential difference का SI unit is volt. Work का क्या होता है जिशान. जिशान सर मेरा थोड़ा लैग हो रहा है, मेरे को स्क्रीन में नहीं दिख रही, ब्लैक आ रही है. मैंने जस्ट अभी ज्वाइन किया है. एक बार फिर से रीजॉइन करके देखो. ओके सर रीजॉइन कर रहा हूँ. वर्क का होता है जूल. वर्क का क्या होता है जूल. ओके प्रीतिका चार्ज का क्या होगा. कूलम. कूलम ओके अभी अभी थोड़ी देर पहले किया था. तो ये हो गया वन वोल्ट. ओके वन वोल्ट इज इक्वल्स टू वन जूल डिवाइडेड बाय वन कूलम. ठीक है ना आयुष. वन वोल्ट को फिर बेटर डिफाइन करोगे तो कैसे हो जाएगा देखना. वन वोल्ट इज द पोटेंशियल डिफरेंस व्हेन वन जूल of work is done to move one coulomb of charge from one point to another point. ठीक है तो आयुष what is one volt. वृद्धि what is one volt बेटा. One volt is the potential difference where one joule of force is done to move a charge of one coulomb from one point to another. Very good. ठीक है. दिवकरण आप भी बताओ बेटा what is one volt. One volt is the potential difference when one joule of work is done to move one coulomb of charge from a point to another. ऐ शाबाश. ठीक है. So this is our potential difference. NCERT के ढाई पेज खत्म और हमारा अभी वन पेज भी नहीं खत्म हुआ है. ठीक है. सो NCERT जब आप पढ़ोगे यू विल सी दैट यू आर थ्रू विद टू एंड हाफ पेजेस ऑफ NCERT. नाउ वी कम टू व्हाट इज अ स्ट्रेट लाइन नोन एज. ओपन टू एवरीवन व्हाट इज अ स्ट्रेट लाइन इन अ सर्किट डायग्राम नोन एज. वायर. ओके अगर एक स्ट्रेट लाइन पे ऐसे zigzag आ गया रेजिस्टर. ओके अगर zigzag लाइन के ऊपर एक एरो आ गया रियोस्टेट. रियोस्टेट का दूसरा नाम वेरिएबल रेजिस्टेंस. ठीक है.
अगर स्ट्रेट लाइन के अंदर एक गोल आ गया उसमें ए लिखा है एमीटर एंड एमीटर मेजर्स व्हाट करंट करंट ओके अगर गोले के अंदर वी आ गया देन इट इज नोन एज वोल्ट मीटर ओके एंड वोल्ट मीटर मेजर्स व्हाट पोटेंशियल अगर ये जी आ गया अब ये एनसीईआरटी में नहीं है जी आ गया गैल्वेनोमीटर एंड गैल्वेनोमीटर मेजर्स व्हाट वेरी स्मॉल अमाउंट्स ऑफ करंट वेरी स्मॉल अमाउंट्स ऑफ करंट इट इज वेरी वेरी सेंसिटिव अगर हमारे पास ऐसे आ गया देन इट इज नोन एज व्हाट Open switch can also be made like this. Open switch का मतलब switch on है या switch off है? Off. ठीक है. अगर हमारा simple bracket के बीच में dot आ गया, then close switch. And close switch is that means switch on. ठीक है. अगर हमारा यहाँ पे एक बड़ा dash आ गया, एक छोटा dash आ गया. Cell. Analytic cell. Bada line is what? Positive. Chota is therefore negative. Agar aise bahut sare aa gaye aise battery. So a battery is a series of cells. Theek hai. Agar hamare paas yahan pe aise dot karke ye aise aa gaya. Wire joint. Theek hai. तो जब आप ना इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बनोगे तो ये सारा बहुत ज्यादा यूज होगा एक वायर के ऊपर से ऐसे वायर गया तो क्या वायर क्रॉसिंग विदाउट जॉइनिंग एग्जैक्टली वायर क्रॉसिंग विदाउट जॉइनिंग तो अब मैंने क्यों करवाया ये फिर से क्योंकि एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव पेपर में इट बिकम्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड इन ऑल लाइक्लीहुड 90% you will have objective paper in CBSE boards this year because like our Mr. Corona or Miss Corona does not want to go away. Theek hai? So in all likelihood, we will have all these questions coming. Which law have I written? Ohm's law. Ohm is equal to IR. Exactly. In Ohm's law, potential difference is directly proportional to what? Current. Okay. And what should be constant? Resistance. At a given temperature. अभी resistance इसको लाते हैं. Potential difference का symbol क्या था? V. Current का symbol क्या था? I. प्रोपोर्शनैलिटी को हटाना है तो एक कांस्टेंट डालना है कांस्टेंट क्या होगा आईआर एंड दैट आर इज नथिंग बट आवर रेजिस्टेंस एंड रेजिस्टेंस इज एनीथिंग दैट ऑब्स्ट्रक्ट्स द फ्लो ऑफ करंट एनीथिंग दैट ऑब्स्ट्रक्ट्स द फ्लो ऑफ करंट ठीक है अब देखना अगर 1 ओम को डिफाइन करना है यूनिट R is equals to V upon I. 1 ohm is equals to 1 volt upon 1 ampere. So 1 ohm is the resistance. When 1 volt potential difference is applied for 1 ampere of current. ठीक है? So Shubham, define 1 ohm. That 1 ohm is the resistance when 1 volt of potential difference is used to for 1 ampere of current. Very good. ठीक है. Okay, Anshika, clear? Yes, sir. And repeat once more. See, 1 ohm, beta. 1 ohm, क्या है? 1 ohm is the resistance when 1 volt of potential difference allows 1 ampere of current to flow through the circuit. ठीक है? So Anshika, define 1 ohm. 1 ohm is the resistance when 1 volt of potential difference
इज अप्लाइड ऑन 1 एम्पियर ऑफ करंट. ठीक है, बिल्कुल सही. ठीक है, अपने वर्ड्स में बना लो. ओके, ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब इफ वन इंक्रीजेस द अदर डिक्रीजेस, ट्रू और फॉल्स? फॉल्स. ठीक है, सो इफ वन इंक्रीजेस, सर इट मस्ट बी देन इनवर्सली प्रोपोर्शनल ना. यस, लेकिन v इज इक्वल्स टू आई आर में v इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू i. ठीक है, लेकिन r को देखोगे तो r इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू v, बट r इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू करंट. यानी कि करंट इंक्रीज हो रहा है तो रेजिस्टेंस डिक्रीज. ठीक है, ओम्स लॉ कम्स इन द बोर्ड्स फॉर हाउ मेनी मार्क्स? 3 मार्क्स. 3 मार्क्स. ठीक है, अब हो गया आपके एनसीईआरटी के 5 के. 3 मार्क्स का कैसे आएगा? 3 मार्क्स में बेटा डेफिनेशन लिखोगे, फॉर्मूला लिखोगे, ये ग्राफ बनाओगे. सो 1 मार्क ईच. डेफिनेशन का 1 मार्क, फॉर्मूला का 1 मार्क, ग्राफ का 1 मार्क. सर अगर ग्राफ की जगह, हाँ ग्राफ की जगह डेरिवेशन लिख देंगे तो मिल जाएगा 1 मार्क. डेरिवेशन कम्स इन द फॉर्मूला इटसेल्फ. ये देखो, ये डेफिनेशन हो गया ना, ये डेफिनेशन हो गया. यस सर. ये फॉर्मूला हो गया और ये ग्राफ हो गया. ओके सर. ठीक है, अब हमारे पास v इज इक्वल टू आई आर आ गया. तो ये जो r है, r क्या था? हु विल टेल मी? रेजिस्टेंस. ठीक है, रेजिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लेंथ ऑफ द वायर. यानी कि वायर इंक्रीज होगा तो रेजिस्टेंस क्या होगा? इंक्रीज. एग्जैक्टली, इफ द लेंथ इंक्रीजेस रेजिस्टेंस इंक्रीजेस, बट इफ द लेंथ ऑफ द वायर इज डिक्रीज रेजिस्टेंस विल ऑल्सो बी डिक्रीज. ठीक है, रेजिस्टेंस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द क्रॉस सेक्शनल एरिया. ठीक है, सो एरिया इज पाई आर स्क्वायर. ठीक है, सो अगर एरिया डिक्रीज होगा तो रेजिस्टेंस क्या होगा? बढ़ेगा. इंक्रीज. ओके, मैंने उल्टा लिख दिया. ओके, सो एरिया डिक्रीजेस रेजिस्टेंस इंक्रीजेस. ठीक है, ना दोनों के साथ में लिख दिया तो रेजिस्टेंस इज प्रोपोर्शनल टू एल अपॉन ए. अब प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को हटाएंगे तो R इज इक्वल्स टू रो L अपॉन A हो गया. ठीक है, वे रो इज नथिंग बट द रेजिस्टिविटी. एंड रेजिस्टिविटी माय डियर फेलोज इज अ कांस्टेंट फॉर अ मटेरियल. इट इज अ कांस्टेंट. ठीक है, it depends upon the nature of the material. It depends upon what? Nature of the material. Nature of the material. ठीक है, अब इस resistivity पे depend करता है कि a substance will be a conductor or an insulator. अगर resistivity is high, then it is an insulator. Then it is an insulator. If the resistivity is low, then it will be what? Conductor. Yes. Okay, it will be a conductor. And जो alloys होते हैं, जो alloys होते हैं, उनका resistivity क्या होता है? इन दोनों के बीच में, middle में होता है. It is intermediate to an insulator and a conductor. Okay. That is why alloys are used for heating elements. That is why alloys are used for what? Heating elements. Bulb mein use hota hai, aapka heater mein use hota hai. Kyun use hota hai? Resistivity high bhi hai, lekin itna high nahi hai ki insulator ban jaye. Low bhi hai, lekin itna low hai nahi hai ki conductor ban jaye. So, अगर रेजिस्टिविटी थोड़ा सा भी हाई है तो हीट जनरेटेड इज हाई. ठीक है, हीट हाई होगा
तो व्हेनेवर यू लाइट अप एनीथिंग हीट इज ऑल्सो कन्वर्टेड टू लाइट एनर्जी दैट इज वाई इट इज यूज इन द बल्ब एंड अलॉयज डू नॉट गेट करोडेड इजिली आयरन गेट्स करोडेड इजिली लेकिन आयरन का अलॉय स्टेनलेस स्टील जिसके प्लेट कटोरे टम्बलर्स ये सारे बने होते हैं क्या वो करोड होता है नो नो सर वंस मोर व्हाई आर अलॉयज क्योंकि ये टू मार्क्स में क्वेश्चन आता है ठीक है व्हाई आर अलॉयज यूज्ड एज हीटिंग फिलामेंट्स यूज्ड इन बल्ब्स यूज्ड इन हीटर्स एटसेट्रा बिकॉज द रेजिस्टिविटी इज lower than insulator but higher than conductor point number 1 point number 2 it releases heat energy and light energy point number 3 it does not get corroded so let's ask first point Jivika why is an alloy used as a heating filament because it has it is intermediate between the insulator and the conductor Exactly. Its resistivity is intermediate between conductor and insulator. Mr. Garg, second point. It produces heat and light. Achha, Harsh ka mic nahi chal raha. Pratham, third point. Alloys do not get corroded easily. Okay guys, everyone is fine now? Sir. हाँ जी बेटा सर तो वो हीट एंड लाइट एनर्जी को जो जनरेट कर पाता है सर उसका पोटेंशियल एनर्जी मींस हीट एंड लाइट एनर्जी में ट्रांसफॉर्म हो जाता है पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स एग्जैक्टली ठीक है तो उसका बेसिकली अगर पोटेंशियल एनर्जी डोंट गो अकॉर्डिंग टू द पोटेंशियल एनर्जी क्योंकि फिर वो कंफ्यूज हो जाओगे बेसिकली देखो इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसमिट हो रहे इलेक्ट्रॉन्स किसी भी चीज के साथ टकराएंगे तो कभी भी हाथ ऐसे रब करना सारे रब योर हैंड्स लाइक दिस व्हाट विल हैपन वेयर इज माय वीडियो रब योर हैंड्स लाइक दिस हीट विल बी जनरेटेड ठीक है किसी भी चीज को बार बार हीट करोगे तो क्या होगा ऐसे हीट करते रहोगे कोलिजन होगा तो क्या होगा करोड इट विल डिस्ट्रॉय ब्रेक नहीं बेटा गर्म हो जाता है क्या हो जाता है गरम हीटेड अप ठीक है आप करना आज ये कोलिजन है कोलिजन होगा तो कोलिजन में क्या होता है इट गेट्स ट्रांसमिटेड टू हीट एनर्जी सब्सटेंस इज प्रोड्यूसिंग रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस मतलब ऑब्स्ट्रक्शन टू द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहा है वो बार बार किसी ना किसी चीज से कोलाइड करता जा रहा है कोलाइड करता जाएगा तो क्या प्रोड्यूस होता चला जाएगा हीट एनर्जी हीट एनर्जी के कारण क्या प्रोड्यूस होगा लाइट एनर्जी ठीक है सो दैट इज व्हाई हीटिंग फिलामेंट में यूज होता है लेकिन अगर आयरन होगा तो बेटा वो गर्म होगा तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर जाएगा करोड करो जाएगा तो अलॉयज करोड नहीं होते तो अनदर एडवांटेज ऑफ एन अलॉय ठीक है एवरीवन अंडरस्टूड ना यस सर यस सर Yes, sir. So let's move forward. आप आते हैं बेटा. Alloys expensive भी नहीं होते ज़्यादा. कैसे बेटा? Alloys expensive भी नहीं होते ज़्यादा. Alloys मतलब normal metal से expensive होता है बेटा. जो iron खरीदोगे वो iron सस्ता होगा. Stainless steel थोड़ा महंगा होगा. क्योंकि factory में वापस लेके alloy बनाना है. ठीक है? हर्ष गर्ग वॉज आस्किंग समथिंग यस हर्ष गर्ग बेटा बोलो हम पांच छह लोग हैं बेटा बीच बीच में माइक ऑन करके पूछते जाना आराम से हर्ष कुछ पूछ रहे थे बेटा नहीं आगे बढ़ू ओके सो लेट्स गो ओके नाउ सो बेटा नाउ We have R is equals to rho L by A. अब देखना बेटा अगर आप resistivity का unit भूल गए तो unit भी बनाना कितना easy है It will become R A upon L. Resistance का unit ohm होगा SI unit of resist
एरिया इज मीटर स्क्वायर, लेंथ का होता है मीटर, मीटर और मीटर कट गया, क्या बच गया? मीटर मीटर। अब देखना दूसरा, क्योंकि बुक में कितने जगह पे सेंटीमीटर में भी दिया है, सो रेजिस्टेंस तो हमारा होता है ओम, एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर में आ गया, लेंथ सेंटीमीटर में आ गया, तो ये एक सेंटीमीटर, ये एक सेंटीमीटर कट गया, व्हाट इज द यूनिट ऑफ रेजिस्टिविटी ना? ओम सेंटीमीटर। ठीक है, अब लेट्स कम टू द डेफिनेशन ऑफ रेजिस्टिविटी। डेफिनेशन ऑफ रेजिस्टिविटी में अगर बेटा मेरा लेंथ वन यूनिट है, ठीक है, व्हाट इज द लेंथ? वन यूनिट। एरिया इज वन यूनिट स्क्वायर, व्हाट इज द एरिया? वन यूनिट स्क्वायर। आर इज इक्वल्स टू रो, एल हो गया वन यूनिट, ओके, एरिया हो गया वन यूनिट स्क्वायर, तो हमारे पास बचेगा क्या बेटा? सर उल्टा लिख दिया, आर इज इक्वल्स टू रो एल बाई ए ही तो है, ये देखना डिफरेंट, आर इज इक्वल्स टू रो एल अपॉन ए, ठीक है, तो ये पूरा कट गया, वन वन कट गया, बचा क्या? आर इज इक्वल्स टू रो। अब देखना डेफिनेशन इज सो इजी, रेजिस्टिविटी इज द रेजिस्टेंस व्हेन लेंथ इज वन यूनिट एंड द एरिया इज वन यूनिट स्क्वायर, when the resistivity is, sorry, when the length is one unit and the area is one unit square. So Pritika, what would be the definition of resistivity? Pritika? Ayush? Yes, sir. Haan beta, what would be resistivity ka definition? Sir, I have no idea. Okay. फिर से देखना गाइस, फिर से देखना, यहाँ देखो, ओके आयुष देखना, रेजिस्टिविटी इज द रेजिस्टेंस व्हेन द लेंथ इज वन यूनिट एंड द क्रॉस सेक्शनल एरिया इज वन यूनिट स्क्वायर, सो आयुष टेल वंस मोर, व्हाट इज रेजिस्टिविटी? सर एक बार फिर बताना, रेजिस्टिविटी इज द रेजिस्टेंस when the length is one unit and the cross sectional area is one unit square. Batana Ayush sir, sir resistance is a resistivity in which one unit length, okay, and area cross section area one unit. ओके वृद्धि आप भी बताओ एक बार, सर रेजिस्टिविटी इज द रेजिस्टेंस व्हेन द लेंथ इज वन यूनिट एंड द एरिया इज वन यूनिट स्क्वायर, परफेक्ट, दिवकरण वंस मोर, रेजिस्टिविटी इज द रेजिस्टेंस व्हेन द लेंथ इज वन यूनिट एंड द क्रॉस सेक्शनल एरिया इज वन यूनिट स्क्वायर, ऐ शाबाश, ठीक है, सो नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड, ठीक है, नाउ नियरली हाफ द चैप्टर ऑफ योर बुक इज ओवर. Now we come to a series connection. Okay, series connection का मतलब क्या होता है कि the resistances are placed one after the other. Resistances are placed one after the other. The ammeter is placed in series to the resistances. This is our battery, this is our open switch, and we complete it. The voltmeter is placed parallel to the resistance. The voltmeter is placed parallel to the resistance. The voltmeter is placed parallel to the resistance. ठीक है, ये positive negative, ये पॉजिटिव नेगेटिव, अब ये आपका नेगेटिव हो गया, तो ये पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव, ओके, नाउ जैसे हम स्विच ऑन करेंगे, करंट विल स्टार्ट फ्लोइंग फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव,
the flow of current that goes from positive towards negative is known as the conventional flow of current. Is known as which flow of current? Conventional flow of current. Okay. Lekin, the actual flow of current, the actual flow of current is from negative to positive. So the actual flow of current is from negative to positive. ठीक है, ओके okay? अब बेटा अब हमारे पास एक चीज याद रखना, इसमें तीन ही पॉइंट याद रखने होते हैं इसमें ना, जब भी हम सॉल्व करेंगे जस्ट रिमेंबर थ्री पॉइंट्स एंड योर सीरीज इज कंप्लीट. करंट इज कांस्टेंट. व्हाट इज कांस्टेंट अंशिका? करंट इज कांस्टेंट. ठीक है, but the total potential difference is equals to V1 plus V2 plus V3. The total potential difference is equals to V1 plus V2 plus V3. So Harsh, V is equals to what, beta? Mr. Jalan, V is equals to? सर V is equals to, सर मिस हो गया सर मेरा सर. V is equals to बेटा V1 plus V2 plus V3. So V is okay, equals sir. To what? V1 plus V2 plus V3. Perfect. Okay. Now according to Ohm's law, V is equals to IR. So Jivika, V1 will be equals to what? ये हमारा resistance one है. ये हमारा रेजिस्टेंस टू है, ये हमारा रेजिस्टेंस थ्री है. सो वी वन विल बी इक्वल्स टू व्हाट बेटा? सर आई डोंट नो. आई आर वन क्या हो जाएगा देखना बेटा, जीविका. आई आर वन, वी इज इक्वल्स टू आई आर होगा ना बेटा, तो वी वन इज आई आर वन, क्योंकि आई तो कांस्टेंट है. ठीक है, अब जीविका आप ही बताना बेटा, वी टू इज इक्वल्स टू व्हाट? आई आर टू. Shabash. V3 will be equals to what? IR3. Very good. ठीक है, अब मिस्टर गर्ग, मिस्टर गर्ग का तो वो चल ही नहीं रहा है. मिस्टर गर्ग आपका क्यों नहीं चल रहा है माइक? प्रथम IR लिख दिया, IR1 लिख दिया, IR2 लिख दिया, IR3 लिख दिया. अब what is common out here? प्रथम सर आई आर. नो आई बेटा. हाउ इज महादेव अंकल? प्रथम इज फाइन. महादेव एंड आई आर स्कूल मेट्स. ओके, सो यू कैन टेल हिम माय हाय. सो आई एंड आई कट गया, वी आर लेफ्ट विथ व्हाट? R is equals to R1 plus R2 plus R3. So बस बेटा ये एक चीज याद रखना, ये दूसरा चीज याद रखना, ये तीसरा चीज याद रखना है. This is how series का हमारा होता है. अभी जब numerical करेंगे तो देखोगे कि यही चीज वापस repeat होता रहेगा. ठीक है, अब आते हैं, अब आते हैं कौन से connection पे आएंगे शुभम? सर प्रेजेंटेशन गायब हो गई. नहीं, प्रेजेंटेशन आ रहा है, एक बार रीजॉइन करो बेटा. अभिदीप, सीरीज कनेक्शन हो गया बेटा, आप कौन सा कनेक्शन करेंगे? पैरेलल. यस, वी आर गोइंग टू डू द पैरेलल कनेक्शन. ओके, पैरेलल कनेक्शन में बेटा एक वायर आएगा, यहां पे वायर जॉइंट होगा. इस वायर जॉइंट में से अभी के लिए डेरिवेशन के लिए तीन वायर निकले. इस वायर में एक रेजिस्टेंस लगाया, इस वायर में दूसरा रेजिस्टेंस लगाया, इस वायर में तीसरा रेजिस्टेंस लगाया, फिर तीनों वायर को खींचा, फिर से वायर जॉइंट हुआ
और आपका ये ज्वाइन होके ऐसे आ गया, यहां से हम इसको ऐसे गए, हमारा यहाँ पे आ गया, इसको क्या कहेंगे, व्हाट विल वी कॉल दिस, बैटरी, और ये जो सिंपल ब्रैकेट बना इसको क्या कहेंगे, ओपन स्विच, ठीक है। अब अगर हमने इसको ऑन कर दिया तो ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, द करंट विल फ्लो फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव, एंड व्हेन इट फ्लोस फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव इट इज नोन एज कन्वेंशनल फ्लो, बट इफ इट फ्लोस फ्रॉम नेगेटिव टू पॉजिटिव इट इज नोन एज एक्चुअल फ्लो करंट, ठीक है। अब बेटा इसमें भी तीन ही लाइन है, उसमें आई कांस्टेंट था तो इसमें पोटेंशियल डिफरेंस कांस्टेंट होगा, ठीक है। सीरीज में क्या कांस्टेंट था, आई करंट कांस्टेंट, पैरेलल में क्या कांस्टेंट होएगा, पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस। उसमें वी इज इक्वल्स टू वी वन प्लस वी टू प्लस वी थ्री था, इसमें I इज इक्वल्स टू आई वन प्लस आई टू प्लस आई थ्री होएगा, ठीक है। तो उसी के ऑपोजिट चलते जाओगे, अब आपके पास V इज इक्वल्स टू आई आर, तो मैं फिर से जीविका के पास आऊंगा, जीविका I हो गया बेटा V अपॉन R, ठीक है। तो बेटा I वन क्या हो जाएगा, V बाय आर वन, V बाय आर वन, शाबाश। I2 क्या हो जाएगा बेटा, V by R2, very good, and I3 क्या हो जाएगा बेटा, V by R3, very good, okay, now Pritika, let's go ahead with this, I के बदले में V by R डालते हैं, ये V by R1 हो गया, ये V by R2 हो गया, और ये V by R3 हो गया, ठीक है। What is common, what goes out and what is remaining? So V is common. So it will be 1 by R is equals to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3. Shabash. ठीक है, तो ये हो गया ऐसे, ठीक है। So इसमें भी one step ये याद रखना है, this is the first step, right? This is the first, this is the second, and this is the third that we have to remember. तो ये तीन चीजें इसमें भी याद रखना है, okay? आप आते हैं, let's differentiate between a series and a parallel connection. ठीक है, so series connection, parallel connection. Series में the resistances are one after the other. Parallel में it will come with a wire joint and then we'll get the resistances like this, okay? So ab dekhna ek hi yahi pe sara ban jayega. Series mein what is constant, current, I, current, current. Okay, parallel mein what is constant, potential difference, potential difference, theek hai. Ab yahan pe beta maine do hi resistances liye hain, to V is equals to V, V1 plus V2. V2. I is equals to I1 plus I2. Perfect. तो यहाँ पे R is equals to R1 plus R2. R1 plus R2. ठीक है, R3 है ही नहीं, R3 नहीं लिखेंगे, इसमें दो ही है बेटा, इसमें 1 by R is equals to 1 by R1 plus 1 by R2. ठीक है, थर्ड नहीं था तो नहीं लिखेंगे। अब बेटा आई एम गिविंग यू एन एग्जाम्पल, 10 ओम्स है, 10 ओम्स है, कितना रेजिस्टेंस हुआ, 20, ठीक है। यहां पे भी 10 ओम्स है, ये 10 ओम्स है, कितना रेजिस्टेंस हुआ, 1 बाय आर बाय फाइव, 1 बाय फाइव, 1 बाय फाइव, बट रेजिस्टेंस कितना हुआ, ये five. तो वन बाई आर इज फाइव ओम, किस में रेजिस्टेंस ज्यादा है, सीरीज, यानी कि रेजिस्टेंस ऑफ सीरीज इज ग्रेटर देन रेजिस्टेंस ऑफ पैरेलल, ठीक है, रेजिस्टेंस ऑफ सीरीज इज ग्रेटर देन रेजिस्टेंस ऑफ पैरेलल, ठीक है, क्लियर है। अब बेटा हमने किया था
V is equals to IR. So I is equals to V upon R. So I और R के बीच में क्या जानते हो? Directly proportional, inversely proportional. Inversely proportional मतलब resistance increase होगा तो current decrease. यानी कि current of series will be less than current of parallel. ठीक है. So this is one disadvantage of parallel. कि parallel में current कम हो जाए. Sorry. This is one disadvantage of series. Series में current कम हो जाता है. दूसरा disadvantage. अगर div current को भूख लगा और div current ने यहां से वायर खा लिया तो क्या इन दोनों में से कोई भी बल्ब जलेगा? No. नहीं जलेगा. No, sir. क्योंकि करंट तो इलेक्ट्रॉन्स तो जंप नहीं कर सकता ना. पता चला इलेक्ट्रॉन्स भी कंगारू की तरह यहां से यहां जंप कर रहा. सो इज इट अ कंगारू? नो सर. पर डिव करंट को बहुत मजा आएगा ना वायर. लेकिन अगर डिव करंट ने ये वाला वायर खाया तो ये वाला बल्ब काम नहीं करेगा लेकिन ये वाला बल्ब करेगा. काम करेगा. तो दिस इज अनदर एडवांटेज ऑफ पैरेलल कि इफ द सर्किट ब्रेक्स डाउन फ्रॉम एनीवेयर देन स्टिल द करंट इज फ्लोइंग फ्रॉम द अदर पार्ट. आउट हियर इट इज अ डिसएडवांटेज. इफ द सर्किट ब्रेक्स नन ऑफ द अप्लायंसेस विल वर्क. ठीक है. इसीलिए हाँ जी बेटा की पूछना था सर. क्या चीज? एक चीज पूछना था. हाँ पूछो ना सर. ये सर सीरीज में करंट कम हो जाता है सर पैरेलल में बढ़ जाता है. मतलब सर करंट का स्पीड ना बोलना चाह रहे हो सर. बेटा करंट इज नंबर ऑफ चार्जेस पर यूनिट टाइम. यानी कि चार्जेस बढ़ जाएंगे. यानी कि जब बल्ब को जलाओगे तो बल्ब विल बी ब्राइटर. ओके सर. ठीक है ना. तो ये पार्ट क्लियर. ये डिफरेंस एक ही पेज पे मैंने आपके एनसीईआरटी के 3-4 पेज कर दिए. अगर सीरीज और पैरेलल देखोगे तो वो 3-4 पेजेस में गिवन है. सो इफ इट इज क्लियर देन आई विल मूव टू समथिंग एल्स. सो प्रीतिका, आयुष, वृद्धि, दिवकरण, अंशिका, जीविका, अविदीप, शुभम. ठीक है शुभम. अब तो फ्रीज नहीं हुआ है. स्क्रीन पूरा आ रहा है. नाउ लेट्स गो टू वर्क डन और हीट एनर्जी. अब देखते कितने लोगों को याद है वर्क डन. ओके. और हीट एनर्जी. क्योंकि इन दोनों को मैं साथ में ही लिखता हूं. क्योंकि दोनों का यूनिट क्या होता है? दोनों का यूनिट जूल. सो जूली इज द यूनिट. ओके जूल्स. ओके. अब बेटा सेकेंड फॉर्मूला क्या किया था आज? व्हाट वाज़ द सेकेंड फॉर्मूला? वी इज इक्वल टू डब्ल्यू बाय क्यू. सो डब्ल्यू और हीट एनर्जी इज इक्वल टू वी क्यू. ठीक है. सेकेंड फॉर्मूला क्या था फिर से देखना बेटा. हमने सेकेंड फॉर्मूला किया था वी इज इक्वल टू डब्ल्यू अपॉन क्यू. So, Q अगर इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा? W is equals to VQ. Okay. आप चलते हैं. What was the first formula that we did? Q, I is equals to Q by T. Okay. ये किया था Q is equals to IT. अब बेटा Q के बदले में डालना जरा क्या आएगा देखना. W equal to VIT. VIT. थर्ड फॉर्मूला आज हमने क्या किया था? V is equals to IR. तो V के बदले में IR डालना. W is equals to I square RT. बिल्कुल सही. और इस लॉ को क्या कहते हैं? ये वाला लॉ क्या? Exactly. This law is known as Joule's law. ठीक है. सो जूल्स लॉ को डिफाइन करने के लिए आएगा ना बेटा फॉर्मूला से ये हो जाएगा
the work done or the heat energy evolved is directly proportional to I square, is directly proportional to resistance, is directly proportional to time taken. Khatam kahani. ठीक है, अब नेक्स्ट क्या होता है? पावर. पावर हमने किया है कि क्या होता है, पावर इज वर्क डन अपॉन टाइम टेकन. पावर इज वर्क डन अपॉन टाइम टेकन, तो जरा यूज करो. ये वर्क डन वी क्यू है, तो पावर क्या हो जाएगा गाइस? VQ by T. बिल्कुल सही, VQ divided by time. अब work done second formula आया VIT, तो power क्या हो जाएगा? VIT by T, VI. Exactly, VI. T और T कट गया. Work done आया I square RT, तो power क्या हो जाएगा? I square R, T और T कट गया. ठीक है, तो this is our heat energy and power. Now we come to the commercial unit of electrical energy. Again, this is something that we have done in class 9th itself. Work energy power mein we had done it. Ab beta, power ka formula is energy upon time. Power ka formula is energy upon time. To energy ka formula is what? Time into power. अब अगर मुझे electrical energy का commercial unit चाहिए, तो मेरा power होना चाहिए kilowatt में. Sir, kilowatt hour. Exactly, time होना चाहिए hours में. ठीक है, अब अगर मेरा one unit power consume है, energy consume है, तो इसका मतलब 1 kilowatt power use हुआ है 1 hour में. 1 kilowatt में कितने watts? 1000 watts. 1 hour में कितने seconds? 3600 seconds. तो ये हो गया 3, 6, 1, 2, 3, 4, 5 joule. और इसको आपने नाइन्थ में कैसे लिखा था? 3.6 into 10 raised to power 6 joule. ठीक है, सो दिस इज द थ्योरी. एक बार चेक करो, थ्योरी इतना ही है ना, इसके अलावा तो कुछ भी नहीं है थ्योरी में? नो सर. ओके, अब मैं इसका, ये कमर्शियल यूनिट का ना न्यूमेरिकल करूंगा, बाकी न्यूमेरिकल विल टेक इट अप इन द नेक्स्ट क्लास. ओके, लेट्स डू दिस न्यूमेरिकल नाउ. मेरे घर में एक ही ट्यूबलाइट है, ठीक है, उस ट्यूबलाइट का रेटिंग है 10 वॉट. ठीक है, इट इज ऑन फॉर नियरली 20 आवर्स अ डे. If the month has 30 days and the cost of one unit is ₹8, how much do I have to pay for the tube light to the company? ठीक है, तो हमारा electrical energy power into time होगा. Power 10 watt में है, kilowatt में करने के लिए क्या करेंगे? Divided by 1000. किलोवाट में आ गया. टाइम 20 आवर्स में है, परफेक्टली फाइन. लेकिन कितने दिनों के लिए यूज हो रहा है? 30 से मल्टीप्लाई कर दो. सो मेरा टोटल यूनिट्स इन 30 डेज कितना हो गया? 600 यूनिट्स. कितना बेटा? 600. पक्का? सिक्स यूनिट. ठीक है ना, सारे जीरो कट गए. अब बेटा कॉस्ट कितना है? ₹8. ठीक है, सो व्हाट इज द टोटल अमाउंट दैट आई हैव टू पे? ₹48. ₹48.
एक यूनिट का 8 रुपीज, तो 6 यूनिट्स का कितना, 6 × 8 = 48 रुपीज। अब ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए, मान लो मैं जिस रूम में बैठा हूं, मैं अभी जिस रूम में बैठा हूं, उस रूम में 3 LEDs हैं, ईच LED इज ऑफ 10 वॉट, ओके, जो कि नियरली 15 आवर्स के लिए ऑन रहता है, ओके, एक AC है जो कि नियरली, AC इज जनरली ऑफ लेट्स से 2 टन्स, 2 टन्स मतलब 2 kW इज ऑन फॉर अराउंड 8 आवर्स अ डे, ओके, और क्या है, 1 फैन इज देयर, ओके, फैन इज ऑफ 200 वॉट, इट इज ऑन फॉर नियरली 22 आवर्स अ डे। इस रूम लैपटॉप ऑल्सो, हाँ बेटा, 1 लैपटॉप, दिस लैपटॉप इज ऑन फॉर नियरली, जो कि लेट्स से इट कंज्यूम्स 100 वॉट्स, ओके, इज ऑन फॉर नियरली 10 आवर्स अ डे करते हैं, ओके, इट इज ऑल फॉर अ 30 डे मंथ, एंड द यूनिट पर यूनिट इज 10 रुपीज पर यूनिट, ठीक है। तो इस रूम का इलेक्ट्रिकल एनर्जी आप लोगों ने निकालना है, ठीक है, आप लोग भी करो, मैं भी साथ में कर रहा हूं, तो एक एक करके करेंगे, पहले LED, सर 6,465 रुपीज, ओके, सो ये आ गया 22 × 3 = 66, 66 × 2 = 132। ये देखना बेटा, यही आ रहा है सारा, सर लैपटॉप कर रहा, हाँ लैपटॉप कर रहा हूँ, आप लोग भी कर रहे हो ना, आई होप यू ऑल आल्सो डूइंग, सिर्फ मेरे करने हमें ढूंढना है बेटा, पहले टोटल यूनिट्स कंज्यूम, उसके बाद से अमाउंट दैट हैज टू बी पेड। सर व्हाट वाज द आंसर? आई थिंक सो, व्हाट हर्ष कितना आंसर दिया था बेटा? सर इट इज 65555। ओके लेट्स चेक, तो टोटल हो गया, टोटल अगर हम इसको ऐड करें तो 6555, ओके, दैट इज दिस, एंड देन 303455, फिर आ गया 1, 8, 9, 10, 11, 12, 15, और फिर 1 आ गया 1, 4, 1, 5, 1, 6, इतने यूनिट्स कंज्यूम किए इन अ मंथ, एंड द कॉस्ट इज 10 रुपीज पर यूनिट, सो द अमाउंट 6,555, ओके, सो ये हमें पे करना पड़ेगा। हाँ जी बेटा, सर आपने सबको अलग अलग 30 से मल्टीप्लाई करा, आप एक बार ही में मल्टीप्लाई भी तो कर सकते थे। हाँ कर सकते थे, बिल्कुल कर सकते थे, कि एक बार पहले 1 डे का निकाल लिया, सबको ऐड करके फिर 30 से मल्टीप्लाई कर दिया, फिर 10 से, वो भी कर सकते थे, ठीक है, दैट ऑल्सो कुड बी डन सन, ओके, सो नेक्स्ट संडे I'll take up all the numericals of current, charge, potential difference, series, parallel. ज्यादा ध्यान देंगे series and parallel पे. उसके मैं 10 years के question निकाल के रखूंगा और वो series और parallel के 10 years के कोशिश करेंगे कि next Sunday सारे के सारे एक ही shot में खत्म कर दें. Okay guys? Yes sir.
ओके देन यू ऑल कैन टेक अ ब्रेक अभी बिकॉज आई थिंक सो